दुनिया की सबसे ज्यादा एनोइंग साउंड्स जिन्हें सिर्फ लेजेंड ही पूरा सुन सकते हैं। मैं आपको साइंस के अकॉर्डिंग 5 सबसे एनोइंग साउंड सुनाने वाला हूँ जिसे लास्ट तक सुनने वाला एक लेजेंड ही होगा। तो सबसे पहले है बच्चे की रोने की आवाज। नेक्स्ट, इससे भी ज्यादा एनोइंग साउंड होता है ब्लैक बोर्ड के ऊपर नाखून को खरोचना। नेक्स्ट, इससे भी एनोइंग है खाने को चपचप करते हुए चबाने का साउंड। ये वाला तो बचपन में आपने भी सुना ही होगा, जो कि है साइकिल के रिम की आवाज। लेकिन इनसे भी एनोइंग एक साउंड इफेक्ट है जिसे आप भूलकर भी घर पर ट्राई मत करना, और वो है फोर्क से प्लेट को रगड़ने का साउंड। वैसे क्या आप लास्ट तक इन सभी साउंड को पीसफुली सुन पाए हैं? मुझे कमेंट में बताइए।